अस्सलामुअलैकुम HMJ वर्ल्ड में खुश आमदीद। आज हम लाए हैं आपके लिए एक होम रेमेडी। हाँ, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि हम आपके लिए मज़ीद अच्छी और इंस्टेंट रेसिपीज़ लेके आएँ। ये रेसिपी बेसिकली कफ़ के लिए है, क्योंकि सर्दियों का मौसम है और लोगों को खांसियाँ हो रही हैं। तो ये दवाई ये रेमेडी जो हम बना रहे हैं, ये बच्चे भी ट्राई कर सकते हैं और बड़े भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन 2 साल से कम बच्चों के लिए ये ना ट्राई करें, क्योंकि इसमें टर्मरिक है, हल्दी, मतलब 1 चुटकी हल्दी, 1 चुटकी नमक, 1 टेबल स्पून ज़ीरा और हाफ़ कप वाटर। अभी हम आपको बताते हैं कि ये रेमेडी बनाते कैसे हैं, और इसको आप 1 हफ़्ते तक इस्तेमाल कर सकते हैं और इंशाल्लाह आपको ज़रूर अफाका होगा। सबसे पहले आप ज़ीरा डाल दें, क्योंकि ज़ीरा हमने भूनना है। ज़ीरा जलाना नहीं है, बस भून गया है। इसके बाद इसमें हाफ़ कप पानी डाल दें और उसके बाद उठा के इसको हमने छानना है, अभी स्टेन करना है। ये पानी, ज़ीरे का पानी, अब इसमें टर्मरिक और हल्दी मिलानी है। बिस्मिल्लाह। ये टर्मरिक 1 चुटकी बराबर और ये 1 चुटकी बराबर नमक जाएगा इसमें, और आप इसको मिक्स कर लीजिए अच्छे से। 1 हफ़्ते तक ऐसा ही कहवा बनाना है आपने, ऐसे ही ज़ीरे वाला पानी बनाना है आपने, उसमें हल्दी डालनी है और नमक डालना है, और आपने इसको 1 हफ़्ते तक दिन में 3 बार पीना है। और इंशाल्लाह आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डॉक्टर तो इधर ही हैं HMJ वर्ल्ड में। तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह हम आपके लिए लेके आएंगे मज़ीद अच्छी और आसान रेमेडीज़ और कुकिंग रेसिपीज़। थैंक यू सो मच। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।